हेलो एंड नमस्ते, सबको स्वागत है मुखर्जी होम्योपैथी के यूट्यूब चैनल पर और मैं हूं आपका डॉक्टर अर्नब मुखर्जी। आज फिर से बात करेंगे सर्दी खांसी जुकाम के ऊपर और एक दवाई के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। और ये वीडियो आपकी शायद ही बहुत मदद करने वाला है, इसीलिए ये वीडियो आखिर तक देखना। चलिए मिलते हैं इंट्रो के बाद। कभी कभी इस गर्मी के बाद जब दिन में बहुत गर्मी होता है और रात को ठंडा पड़ जाता है, तब हमको बहुत ज़्यादा सर्दी खांसी और जुकाम लग जाता है। ये गर्मी के बाद ही आता है ऐसा सीज़न, ऐसा माहौल आता है जब दिन में बहुत धूप खिला होता है, गर्मी होता है, पंखा शायद ही चलाना पड़ता है, लेकिन रात को थोड़ा सा चद्दर ओढ़ना पड़ता है और ठंड भी लगता है। और ये वेदर चेंज के वक्त हमको शायद ही ठंडा लग जाता है। या फिर अगर आपके घर डैम्प ज़्यादा है या फिर आप जहाँ पर काम करते हो उस जगह पे डैम्प ज़्यादा है, तो भी आपको ठंडा लग जाता होगा, शायद ही बहुत ही बार बार लगातार। या फिर थोड़ा सा बारिश हुआ, बारिश होने के बाद ही आपका ठंड लग गया, ऐसे ही मौसम पे भी ये दवाई बहुत ही असरदार होता है। इसमें क्या होता है, नाक से बहुत ज़्यादा पानी की तरह सर्दी निकलता है, कभी कभी नाक बंद हो जाता है और जो सर्दी होता है वो बहुत गाढ़ा होता है और पीला रंग के होते हैं। गले में बहुत खराश होता है और जो खांसी होता है वो आप अगर कोई फिजिकल एक्सरसाइज कर रहे हैं, दौड़ के आ रहे हैं, भाग के आ रहे हैं, सीढ़ी से चढ़ के आ रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा होता है खांसी, जो ये ज़्यादा होता है। और इसके बाद अगर हम कहें तो गले में बहुत सर्दी आया है, लगता है, लेकिन खास के बहुत ज़्यादा खांसने के बाद ही वो सर्दी उठता है। और जो बात है कि अगर आप गर्म कुछ लेंगे, गर्म कुछ खाएंगे, गर्म कुछ पिएंगे, तो ये जो आपका तकलीफ है वो थोड़ा सा ठीक होगा। या फिर गर्म कपड़ा भी अगर ओढ़ के रखे गले में, माथे पे, तो भी अच्छा लगता है। हेडेक के ऊपर भी एक बात करेंगे, सरदर्द के ऊपर भी एक बात करेंगे। सरदर्द का तो हमारा अलग से प्लेलिस्ट होता ही है, उसको अगर अभी तक नहीं देखे तो ज़रूर प्लेलिस्ट में चेक करना, वहाँ पर तो हम बताते ही है। लेकिन इसमें बता देते हैं कि इस दवाई का सरदर्द के एक बहुत ही मतलब इंटरेस्टिंग सा मज़ेदार एक सिम्टम है। जब भी सरदर्द होगा तब अगर आप बात करेंगे किसी दोस्त के साथ, किसी के साथ, परिवार के लोगों के साथ बात करता है, तब याद ही नहीं रहता है कि मेरा सरदर्द था, तो बात करने से सरदर्द थोड़ा सा ठीक हो जाता है। तो ये जो मेडिसिन के बारे में हम बात कर रहे हैं, ये सब देख के वो देते हैं, उसका नाम है डलकमारा। तो डलकमारा एक बहुत ही अच्छा मेडिसिन है और ये सीजन, अगर मैं जिस सीजन का बात किया उस सीजन में तो आप घर में रखना ही चाहिए आपको। तो क्योंकि आपके घर में बच्चा हो या फिर बुजुर्ग हो या फिर आप हो, कोई भी हो, उसको अगर ये सर्दी खांसी का प्रॉब्लम हुआ तो आप ये ज़रूर ले सकते हैं। लेकिन मैं फिर से बता देना चाहता हूँ कि ये दवाई लेने से पहले किसी डॉक्टर का सलाह ज़रूर ले सकते हैं, ज़रूर ले लेना ही चाहिए आपको। डलकमारा आप 30 दिन में 2 बार करके 2 दिन या फिर 3 दिन तक ले सकते हैं, इससे आपका बहुत ही मदद होगा। तो आज के लिए इतना ही। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा तो ज़रूर कमेंट करके बताना, इस वीडियो को लाइक कर देना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने जानकारी वाले लोगों के साथ, अपने रिलेटिव के साथ शेयर कर देना, ताकि उनको भी थोड़ा सा मदद मिल जाए। तो आप हमारे साथ भी कंसल्ट कर सकते हैं यहाँ पर दिया हुआ नंबर पे। और अगर ऐसे ही वीडियो आपको लगातार चाहिए तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी दबा देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय होम्योपैथी, नमस्ते।